ये रहे सारे पूसा, ये खड़े आप, ये देखिएगा इस पूसा। इसके बाद में C900, इसके बाद में GSX 700, ये आपकी BMW, ये देखिएगा RR। तो अब गाइस ये होता है मेरा लाइफ का BMW। उसके बाद में देखिएगा ये कार्स खड़ी है यहाँ पर, ये देखिएगा सारे ब्लॉगर्स हैं गाइस, सबके सब लोग हैं। ये देखिए कितनी भीड़ है यहाँ पर।